subscribe my channel and press the bell icon. Thank you. हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक। आज हम लोग बनाने जा रहे हैं फायर अलार्म कि कहीं भी आग लगेगी तो ये एक अलार्म बज जाएगी और एक लाइट इंडिकेट करेगी। इसको बनाने के लिए जो कंपोनेंट की रिक्वायरमेंट है वो कुछ इस तरीके से है। एक हमें लगेगा आईआर रिसीवर, इसे हम फोटो डायोड भी कहते हैं। एक लगेगा हमें बजर, एक एलईडी, आप कोई भी कलर का एलईडी बल्ब ले लें। 1K की रेजिस्टेंस एक लगेगी, एक 10K की रेजिस्टेंस लगेगा और कुछ जंपर्स वायर लगेंगे और एक आर्डिनो और एक 9 वोल्ट की बैटरी। और फायर हम दिखाएंगे, एक हमें कैंडल की ज़रूरत पड़ेगी। कैंडल ले लीजिए या कुछ भी आप, मतलब उसको लाइट एक फायर देने के लिए। तो इसकी कनेक्शन हम करेंगे अभी, आप देखेंगे कनेक्शन इसका। और आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट करिएगा, मैं इसकी सर्किट, इसकी कोड, सारा कुछ आपको प्रोवाइड कर दूंगा। ये बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है स्कूल के लिए, आप इसको बनाइए। अब मैं इसकी कनेक्शन करके आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। फिर देखिए, मैंने ये सेटअप कर दिया है और ये हमारा, आप देख रहे होंगे, ये हमारा सेंसर लगी हुई है और सेटअप लगी हुई है, ये लाइट लगी हुई है। और मैंने यहाँ पे एक छोटा सा कैंडल रखा है ये फायर के लिए। अब मैं जैसे फायर जो है इस सेंसर पे आएगी, ये हमारा अलार्म बज जाएगा और लाइट जल जाएगी। ये फायर अलार्म इस तरह, जैसे मैंने अब इस पर आग लगाऊँ, ये देखिए जैसे फायर सेंस किया, ये देखिए ये जलने लगा। ये देखिए, मतलब कहीं आग यहाँ पे लग गया है जहाँ पे ये मशीन सेंस कर रही है, सेंसर, यानी आपको इंडिकेशन मिल गई कहीं आग लग गई है। और जैसे मैं आग को बुझा दूंगा ये बंद हो जाएगी। ये देखिए, तो इस तरीके से ये फायर अलार्म वर्क करता है। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। आप बनाइए और सर्किट और कोड के लिए हमें कमेंट करिए, मैं प्रोवाइड कर दूंगा। फॉर एनी हेल्प प्लीज़ कमेंट मी। थैंक यू। अब जैसे ये फायर बढ़ेगी वैसे देखिए, अभी आपको ये देखिए लाइट भी जल गई और अलार्म बजने लगा। मैंने ये आग कहीं लगा है, ये ऐसे वर्क करता है ये फायर अलार्म। अब मैं जैसे लाइट, जैसे मैं या फायर को बुझा दूंगा ये बंद हो जाएगा। जैसे ये देखिए ये बंद हो गया। तो इस तरीके से ये काम करता है।